दिया है, ठीक है ना। तो हमें इसको लीकेज को जैसे पानी डालेंगे वैसे लीकेज करेगा। और अगर इसको हम फिट से कर देंगे पीछे को टाइट टाइप पे कुछ लगा लेंगे हम। तो टाइट टाइप से हटा दिया पीछे से। तो स्प्रे बहुत काम का है। अंदर भी कर थोड़ा सा। एग्जाम्पल दिया आपको, इससे आप जैसे कोई प्लास्टिक या बाहर प्लास्टिक का ये पाइप लग रहा है, अभी लीकेज हुई नहीं। नहीं इसकी लाइफ नहीं है।